بسم الله الرحمن الرحيم Welcome to Rifa International College Online Classes Lecture Number 22 Instructor Hafiz Muhammad Ahmed Raza آپ کی خدمت میں آج کا لیکچر لے کر حاضر ہیں آج کے لیکچر میں بیٹا ہمارے پاس باب نمبر 6 کا ٹاپک ہے ارض پاکستان جو کہ باب کا نام ہے آپ چپٹر کا اور اس کی اہمیت کے حوالے سے جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کی بات کریں گے اور اس لیکچر کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس آگے اس کی آؤٹ لائنز میں کیا ہے ڈسکس کرنے کے لیے لیکچر کی آؤٹ لائنز کے حوالے سے اگر میں ڈسکس کروں تو آج ہمارے پاس نہری نظام ہے نہروں کی اقسام ہے پاکستان کی نہریں ہیں سنت اور اس کی پسماندگی اور اقدامات جو لاسٹ ٹائم ہم نے آؤٹ لائن سٹارٹ کی تھی سنت کے حوالے سے چونکہ آپ کو پتہ ہے زراعت پر اتنا لینتھی ٹاپک بن گیا تھا کہ پھر سنت کا میں نے سوچا کہ ایک پراپرلی ایک آپ کو پتہ ہے کہ ایک لینتھی ٹاپک ہے تو انشاءاللہ میں نے پھر اس کو آپ اس لیکچر میں پینڈنگ کیا آج ہم جو مزید اس کے حوالے سے پڑھیں گے نہروں کے اقسام میں ہم دائمی یا دوامی نہریں ہیں غیر دوامی نہریں ہیں دائمی نہریں ہیں دو طرح کی نہریں ہوتی ہیں ایک ہوتی ہے دائمی اور ایک ہوتی ہیں غیر دائمی نہریں ایک ہم اس کو کیٹیگری مطلب غیر دائمی کے اندر ایک تھرڈ کیٹیگری بھی انٹروڈیوس کیا ویسے تو دو ہوتی ہیں میجر مگر تھرڈ ہم جو ہے وہ صرف اور صرف رابطہ نہریں ان کی اقسام میں تو نہیں شامل کریں گے البتہ ہم غیر دائمی نہروں کے حوالے سے ان کو شامل کریں گے ایک الگ سی ٹرم بنا کر اس کے بارے میں ایکسپلین کروں گا پاکستان کی اہم نہریں ہیں اور اگر آپ بات کرتے ہیں پاکستان کی اہم نہروں میں تو دریائے راوی کی نہریں ہیں دریائے چناب کی نہریں ہیں دریائے جہلم کی نہریں ہیں دریائے ستلج کی نہریں ہیں دریائے سندھ کی نہریں ہیں دریائے سوات کی ہیں وارسک پروجیکٹ ہے اور یہ دریائے کرم کی نہریں ہیں تھوڑی سی اور اگر ہم آگے چلیں تو سنت کی تعریف و اقسام کی بات کریں تو یہاں پر ہمارے پاس سنت کی تعریف ہے اس کی اقسام ہیں گھریلو سنت ہے چھوٹی سنت ہے بھاری سنت ہے دفاعی سنت ہے یہ سنت کی چونکہ پتہ آپ کو اقسام ہے صنعتی ترقی کے لیے حکومتی اقدامات میں پاکستان صنعتی مالتی کارپوریشن کا قیام ہے پاکستان صنعتی ترقیاتی کارپوریشن کا قیام ہے صنعتی قرض اور سرمایہ کاری کی کارپوریشن کا قیام ہے پاکستان صنعتی ترقیاتی بینک کا قیام ہے صنعتی مراکز کا قیام ہے سائنس ریسرچ کونسل کا قیام ہے صنعتی ترقی و تربیت کارپوریشن یہ وائے اضافی ہے تو اس کو ہٹا دیجیے گا ٹیکسوں کی چھوٹ ہے غیر ملکی سرمایہ کاری کا فروغ ہے اور پرائیویٹائزیشن کمیشن کا قیام ہے صنعتی پسماندگی کی وجوہات کے بارے میں بات کروں تو سیاسی عدم استحکام ہے سرمایہ میں کمی ہے منڈیوں کا وسیع نہ ہونا ہے مزدوروں کی پیداواری صلاحیتوں کا کم ہونا ہے غیر معیاری ذرائع نقل و حمل ہیں توانائی کے ذرائع کا مہنگا ہونا ہے تکنیکی ماہرین کی کمی ہے سرمایہ کاری کی کمی ہے غیر ملکی معاشی پابندیوں کی کمی ہے اور عالمی منڈی میں سرد بازاری ہے یعنی کہ آپ کو پتہ مندہ وغیرہ چلنا ہے ریسیشن ان ادر ورڈ تو پھر آپ کا لاسٹ میں ایز پر سبجیکٹ یور کوسچن سیشن ہے اگر آپ ذرا غور فرمائیں میں آپ کے ساتھ تھوڑی سی ڈیٹیل بات کروں تو میں آپ کو سٹارٹ پہ لے چلتا ہوں آپ کے ٹاپک پر نہروں کی اقسام ہیں جی ٹھیک ہے جی ہمارے پاس تو نہروں کی اقسام میں دیکھیں نا نہری نظام ہے نہروں کی اقسام اہم نہریں اور اس کی پسماند اور اس کی پسماندگی کے اقدامات ہیں تو آپ چلے نہروں کی اقسام کی بات کرتا ہوں آپ کے ساتھ تو میں نے آپ سے بات کی میں نے کہا جی کہ نہروں میں جو ہے وہ دو طرح کی نہریں پاکستان کی اچھا آپ سے اگر سوال پوچھا جائے کہ نہروں کی کتنی اقسام ہیں اگر ایم سی کیوز آ جائے تو نہروں کی دو ہی اقسام ہیں یہ جو تیسرا پوائنٹ ہے اگر آپ دیکھیں تو یہ پوائنٹ نہیں یہ ایک ٹک بنا کر الگ سے اس کی کیٹیگری کو لی اس کو غیر دائمی نہروں کے اندر ایکسپلین کیا جائے گا یعنی کہ یہ شاخ ہے غیر دائمی نہروں کی تو جو میجر آپ سے سوال پوچھا گیا اگر ایم سی کیوز میں بتائیں پاکستان کی نہروں کی اقسام کتنی ہے تو آپ کہیں گے جی پاکستان کی نہروں کی اقسام کتنی ہیں دو تو دائمی یا دوامی نہروں میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس وہ نہریں جن میں پانی سارا سال بہتا ہے یہ دائمی نہریں ہوتی ہیں یعنی ہمیشہ بہنے والی نہریں ہیں پاکستان میں سارا سال دریا میں پانی بہتا رہتا ہے ہمارے ملک کی زیادہ تر نہریں دائمی ہیں اپروکسیمیٹلی جو نہریں ہیں وہ زیادہ تر کیا ہیں دائمی ہیں تو اس کے بعد میں بات کرتا ہوں غیر دائمی نہروں کی تو غیر دائمی نہریں جو ہیں پاکستان کی وہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو دوسری قسم کی نہریں ہیں غیر دائمی جن میں وہ نہریں جو صرف برسات کے موسم یا موسم گرما یعنی کہ مونسون کے موسم میں برسات کے موسم میں یا موسم گرما گرمی کے موسم میں گرم مطلب جو ہے وہ موسم یا موسم گرما میں چلتی ہیں جیسے آپ دیکھ لیں جہاں آپ کا کیمپس ہے اس کیمپس کے پاس بی آر بی نہر ہے اور ساتھ میں ایک نہر بہتی ہے یہ سردیوں میں نہیں بہتی صرف گرمی میں بہتی ہے تو ایک سے ایک بگ ایگزامپل ہے کہ یہ غیر دائمی ہے یہ نیچرل نہیں ہے اس کو مینوفیکچر کیا گیا بنایا گیا خود سے اس کو تیار کیا گیا
तो ऐसी नहरें जो मतलब गैर दायमी होती हैं, जो हमेशा नहीं होती, मतलब ये सीजनल होती हैं, गर्मियों में बहती हैं, सर्दियों में नहीं बहती हैं, कुछ सर्दी में बहती हैं, गर्मी में नहीं बहती, जैसे दरियाए कुनार जैसी चीज़ें हैं। बहरहाल बात करेंगे इस पर। तो राबता नहर क्या थी कि 1960 में तीन तास माहदे के तहत पाकिस्तान में 7 राबता नहरें तामीर की गई हैं। इन राबता नहरों की कुल लंबाई 800 किलोमीटर है। नहरों की लंबाई कितनी है, सवाल आ गया आपसे कि राबता नहरों की कुल लंबाई कितनी है, तो आप जवाब देंगे 800 किलोमीटर। नहरें 3 मगरबी दरियाओं सिंध, झेलम, चिनाब, ठीक है, के पानी को 2 मशरक़ी दरियाओं रावी और सतलुज। अगर मैं इस पर थोड़ी तफसील में आपके पास जाऊँ, तो मैंने आपको बताया हुआ है कि जो मगरबी दरिया है वो है आपका सेकेंड क्वाड्रेंट ऑफ मैथमेटिक्स की ज़ुबान में बात करूँ, आपका लेफ्ट हैंड, लेफ्ट साइड से राइट साइड की तरफ, यानी कि मशरक़ की तरफ, दाएँ हाथ की तरफ है, में डालती हैं ताकि इलाके में पानी की कमी को पूरा किया जा सके। नंबर वन, मैं इनमें बातें बता देता हूँ। चश्मा झेलम राबता नहर है, बल्लो की यानी कि हेड बल्लो की, जहाँ पर आपका वो बड़ा खूब मशहूर एक प्ले वो भी है, राणा रिजॉर्ट प्ले है। उसके बाद तोनसा शरीफ में है, रसूल कादराबाद की नहर है, तेरेमो यानी कि सुधानी नहर है, मराला यानी कि हेड मराला वाली साइड पे रावी नहर है, और कादराबाद बल्लो की वाली ये भी उसके साथ ही एक है। संधाई यानी कि मैलसी बहावलपुर राबता नहर है, और बम्बाई वाला यानी कि रावी बेदियाँ वाली साइड है। ये मुश्किल नाम होंगे, पहली बार आप सुन रहे होंगे, तो मतलब पता होना चाहिए ना, ये पाकिस्तान का एक हिस्सा है नहरों के हवाले से। अगली बात करता हूँ अगर आपके साथ मैं, तो वो ये है कि पाकिस्तान की अहम नहरें जो हैं, वो अगर हम बात करें कि पाकिस्तान की अहम नहरें कौन कौन सी हैं, तो दरियाए नावी की नहर है, ठीक है जी, दरियाए नावी जिस पर हम इन्हिसार करते हैं, 84% पानी इन दरियाओं में बहता है, 84%। पाकिस्तान की अहम नहरों में कितने फीसद पानी बहता है, तो आपका जवाब क्या होगा, 84%। अलॉर्ड सेकेंड एम सी क्यूज आपका प्रिपेयर हो रहा है, आप ज़रा नोट करते जाएं ये बातें आपके लेक्चर में किस कदर हम डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद दरिया रावी की नहरें हैं, बात करते हैं कि नाल नंबर 1, 2 से लेकर, ये सारी बातें आपकी किताब में लिखी हुई हैं, आपने इसको अच्छे से पढ़ना है, देखना है, समझना है, जो सवाल नहीं समझ आएगा मुझसे आपने क्वेश्चन करना है। मैं कुछ चीज़ें आपके लिए क्लास में छोड़ रहा हूँ कि आप क्वेश्चन के लिए आपके छोड़ रहा हूँ ताकि आप मुझसे कर सकें। उसके बाद दरिया चनाब की नहर है, जो कि आप समझते हैं कि हवेली नहरें निज़ाम है, जो मतलब काफ़ी हेडवर्क्स, जो अपर चनाब, लोअर चनाब नहरें हैं, ठीक है, ये रचना दो आपकी सैर आप करती हैं, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद दरिया झेलम है, अपर झेलम, लोहर झेलम, यानी कि ऊपर वाली साइड, बॉटम साइड, अपर साइड, बॉटम साइड का मैं समझा दूँ आपको कि अपर चनाब लोअर चनाब क्या है। मशरक, चूँकि मगरिब से मशरक की तरफ आ रही है ना, रिवर्स प्रोसीजर है इसका, क्योंकि ये अप डाउन ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है, जो मगरिब वाली साइड है वो अपर चनाब, जो डाउनवर्ड साइड है वो मशरक़ी चनाब है। इस चीज़ों को आप देख लीजिएगा। तो क्योंकि आपको पता है 800 किलोमीटर की ये तवील नहरें बनी हुई हैं, तो इनकी कुछ ना कुछ तो इनका स्टार्टर और इनका एंड होगा ना, तो स्टार्टर को अपर कह लेंगे, जो एंड होगा उसको लोअर कह लेंगे। मैं आपको पहले बता दें कि मगरिब से मशरक़ की तरफ बनी है, लेफ्ट हैंड से राइट हैंड की तरफ। फिर अगर आप बात करते हैं दरिया झेलम के बाद दरिया सतलुज की नहरें हैं, तो इसमें देखें ना, इसमें नहर में दीपालपुर है, मशरकी सातका नहर, बहावलपुर है, नहर मेलसी है, नहर पाकपतन है, नहर अब्बासी है, ये सारी नहरें इसमें शामिल हैं, ठीक है जी। और इसमें कई प्रोजेक्ट्स लगाए गए हैं, हेड्स लगाए गए हैं, जिससे आप अपने इन तमाम जगहों को सैराब भी करते हैं। हेड्स जो हैं वो आपके दरियाओं को इकट्ठा, दरियाओं से आने वाली चीज़ों को मैचअप करके, पैचअप करके पूरा डिस्क्लोज करते हैं। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल से इस बारे में बात करेंगे। उसके बाद सिंध, दरिया सिंध की नहरें हैं, कालाबाग डैम पर जनाब बिराज में 1947 में इसको प्रॉपरली बनाया, तामीर किया गया था 1947 में, और ये नहरें निकाली गई थी ताकि थल के सहराई इलाकों को इससे सैराब किया जा सके। सिंध की नहरें हैं थल के इलाकों को, और आज भी आप देखें कि वहाँ पर और भी बड़े मसाइल, तोनसा बिराज है, देखें बिराज तामीर किए गए जो कि मुजफ्फरगढ़ में, राजनपुर में, ये सारे दरिया सिंध से ही निकले हैं, ये बिराज जितने भी हैं, डेरा गाजी खान के तमाम इलाकों को सैराब करने के लिए, ताकि वो इजीएस्ट वे से हम इसको अडॉप्ट कर सकें। दरिया सवाद की नहरें हैं आप देखें, तो ये नहर पेशावर के मैदान को सैराब करती है, अपर सवाद मालाकंड से शुरू होता है, और जबकि लोअर सवाद अफजाई पर ख़त्म होता है, एक शहर है केपी के अंदर, आप ज़रूर उसको सर्च कीजिएगा, फिर इंशाल्लाह इसके हवाले से हम बात भी करेंगे अपने लेक्चर में। वारिस प्रोजेक्ट लगाए गए, यानी कि इस प्रोजेक्ट के ज़रिए पेशावर से शुमाली मशरक़ की तरफ से वारिस के मुकाम पर 1961 में, 1961 में इलाके की ज़रूरियात के लिए एक नहर तामीर की गई, जो पेशावर की गिरदनवा को सैराब करती है। दरिया करम की नहर है, अगर आप देखें तो करम घड़ी प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, यहाँ से नहरें निकाल कर मकामी इलाकों को सैलाब करने मतलब शुरू किया गया। इसके अलावा वापडा में भी प्रोजेक्ट, कई प्रोजेक्ट लगाए, जिसमें टांडा डैम,
प्रोजेक्ट गोमल डैम, प्रोजेक्ट खानपुर डैम, ताड़ी बोलान और दीगर जितने मामला थे, इनको इस करम नहर के ज़रिए से जो है वो लिंक किया गया। आप खानपुर डैम के हवाले से बड़े अच्छी तरह से आशना भी हैं। सनद की तारीफ़ अकसाम की अगर मैं बात करता हूँ तो क्या है जी सनद, वो होती है जी मतलब सनद एक जो तारीफ़ की अगर आप बात करते हैं, सनद एक ऐसी जगह है जहाँ सरमायादार अजर जो है वो अजर खाम माल कुदरती वसायल की शक्ल इस तरह बदलता है कि वह लोगों के लिए फ़ायदा मंद साबित हो। यानी कि ये एक मुश्किल सी डेफिनेशन, आसान से बताता हूँ कि सरमायादार आदमी एक इंडस्ट्री लगाता है, लोगों को उनकी ज़रूरियात की चीज़ें भी प्रोवाइड करता है और लोगों के लिए सोर्स ऑफ जॉब्स जो है, जॉब्स की ये सोर्स ऑफ इनकम भी जनरेट करने की पूरी कोशिश करता है। दैट्स ऑल थिंग्स, इसके अलावा और कुछ नहीं। आसान लफ्ज़ों में अकसाम की बात करें तो इसमें घरेलू सनत है, छोटी सनत है, भारी सनत है, दिफाई सनत है। ना घरेलू सनत में अगर आपसे बात करूँ तो घरेलू सनत में आप देखें वो है जो कि छोटे मोटे काम में खाम माल में ख़रीदता है अपने ज़रा और औजार वगैरह इस्तेमाल करने के लिए, जैसे ब्रो कार्ड लाता है, तो तमाम चीज़ें घरेलू में आती है, उसे पेट पालता है। और जो छोटी सनत की अगर आप बात करते हैं तो छोटी सनत में देखें पाकिस्तान की छोटी सनत 2 से 9 मज़दूरों पर मुलाजिम रखा जाता है, जिसमें जो है वो काम किया जाता है। छोटी सनतों में शामिल हैं कालीन हैं, बर्तन हैं, खेलों का सामान है। और भारी सनत अगर आप देखें तो इसमें अच्छी आई मतलब कंपनीज़ हैं, जैसे डोरेंस है, वेव्स है, हायर है, डिफरेंट कंपनीज़ हैं ये थोड़ा काम करती हैं इस हवाले से, जो कि ऑटोमोबाइल कंपनी है, कार मोबाइल कंपनी, होंडा टोयोटा, जिसमें कारें वगैरह बनती हैं, इस तरह की बड़ी बड़ी मशीनरीज तैयार होती हैं, बड़ी बड़ी सीमेंट की है, जीप है, मशीनरी है, चीनी बनाने की सनत है, तंबाकू सिगरेट बनाने की सनत है, टेक्सटाइल है, चमड़ा है, कागज़ है, दीगर तमाम चीज़ें। उसके बाद दिफाई सनत की अगर आप बात करते हैं तो वो सरहदों के तहफ़ सलामती के लिए नुक्ते नज़र से मुख्तलिफ अशिया, मसलन असलाह बारू, टैंक मिज़ाइल वगैरह बनाने के जैसे अहम काम को सर अंजाम देती हैं। और ये वाह की दिफा सनत जो पाकिस्तान में लगी, बंदूकें वगैरह बनाती है, टेक्सटाइल दिफा के लिए इस्तेमाल की जाती है। टेक्सटाइल दिफा सनत है जो कि इंजीनियरिंग वर्क्स करती है और पाकिस्तान के अफवाज को प्रॉपरली जो है वो जो है इस तरह से जो है वो तमाम चीज़ें प्रोवाइड करती है। फिर उसके बाद कोटा रिसर्च लेबॉर्ट्री के हवाले से बातचीत है, वो भी इसी का भारी सनत का हिस्सा है। सियासी इसमें जो हुकूमती इकदाम हैं इसको मतलब स्ट्रॉन्ग करने के लिए वो बड़े अच्छे हैं। मैं उसके अगर आप बात करता हूँ तो वो ये है कि सनत इमारती कॉरपोरेशन का क्याम किया गया, जिसने 1949 में किया था, जिससे मुल्क में सनत को फ़रोग दिया जाएगा। कॉरपोरेशन की सनती तरक्की है जो उसको 1952 में इसका क़याम किया गया, ये आपने जो है वो याद करनी है, इसके डेट्स वगैरह ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे पाकिस्तान सनती तरक्की कॉरपोरेशन जहाँ कई एक मनसूबे को पाए तकमील तक पहुँचाया, वहाँ पर ये दिफाई माहरीन ने बताया कि किस तरह से आपने इसको प्रमोट भी करना है सनत को। इसमें आप देखें ना, हम चाइना के साथ मिलकर दिफाई सनत को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, F-16 वगैरह थंडर तैयारा तैयार कर रहे हैं, और मिसाइल वगैरह की टेक्नोलॉजी, इवन कि हम अपने अब स्पेस सेटेलाइट वगैरह का भी काम शुरू कर दिया हुआ है। सनती कर्जे और सरमाकारी प्रोवाइड की गई ताकि लोगों को बेहतर तरीके से काम करने में आसानी हो। उसका जो है ना 1957 में इसका क्याम किया गया और आलमी बैंक के सनतकारों को शामिल किया गया कि वो आएँ और पार्टिसिपेशन शामिल रखें। पाकिस्तानी सनती तरक्की 1961 में हुकूमत ने सनत को फ़रोग देने के लिए जो है वो तरक्याती बैंक कायम किया। इस बैंक के क्याम का मकसद छोटे सनतीकारों को माली इमदाद फराहम करना था। इस बैंक ने अयूब और नवाज शरीफ दौर में सरमायेदारों और सनतकारों को हौसला अफजाई की है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सनती मराकज की अगर आप बात करते हैं तो ये बिजली, गैस, पानी, सुई, ज़राए आमदोरफ्त की सहूलियात को फराहम करना है। उसके बाद साइंस रिसर्च काउंसिल कायम क्याम की गई 1953 के अंदर, जो कि हमारे लिए एक अहम जरिया था जिससे हम सीख सकते थे कि किस तरह से हम अपनी सनत को इंक्रीज़ कर सकते हैं। सनती तरक्की तरबियत का क्याम किया गया, लोगों को छोटे छोटे लेवल पर जो है वो सनत के हवाले से, घरेलू सनत के हवाले से गाइड किया गया। खवातीन को मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, पॉलीटेक्निकल इंस्टीट्यूट का क्याम किया गया स्मॉल, फिर टैक्सों में छूट देकर उनको फैसिलिटेट किया गया, फिर प्राइवेट गैर मुल्की सरमाकारी का फ़रोग भी बना कि हमने अपनी सनत में इन्वेस्टमेंट के लिए लोगों को कायल किया। फिर उसके बाद टैक्सों में छूट कायम की गई, और फिर उसके बाद आपके पास देखिए प्राइवेटाइजेशन कमीशन का क्याम किया, क्योंकि जो सनत चाहे तो वो गवर्नमेंट की तहवील में, तो प्राइवेट कंपनी है उसको हाईजैक करके तो उस मुल्क की सनत को फ़ायदा पहुंचाने के लिए उसको चला सकती हैं। कभी कभी गवर्नमेंट से कुछ इंस्टीट्यूट नहीं चल पाते तो वो फिर उनको प्राइवेटाइजेशन करके उसको अच्छे उसमें जो है ना वो इन्वेंशन क्रिएट कर देती है। जैसे PTCL को देख लें, PTCL चल ही नहीं रहा था तो लोगों ने PTCL तोड़वाना छोड़ दिया, मोबाइल का दौर आ गया था, तो फिर गवर्नमेंट ने क्या किया, उसके शेयर्स को सेल कर दिया, 49% शेयर को सेल किया, बाकी कंपनियाँ उसको खरीदा रहा, ब्रॉडबैंड क्या, स्मार्ट TV क्या, पता नहीं क्या क्या, मोस्टली जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पर PTCL का ही काम चल रहा है। पाकिस्तान में सनती तरक्की की पसमानदगी की वजूहत पर अगर आप बात करते हैं तो सियासी अदम इस्तेहकाम है और उसमें सरमायाकारी की कमी है,
वो भी बहुत हमारे पास रही है। उसके बाद मंडियों का वसीना होना, मतलब हमारे महदूद ज़राए थे और मज़दूरों की पैदावार सलाहियतों का कम होना, मतलब इतने ट्रेंड नहीं थे। गैर मुल्क के ज़राए नक़ल हमल हमारे पास इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, यानी कि कॉर्पोरेशन सिस्टम इतना अच्छा नहीं था। तवानाई का ज़राए बहुत महंगे थे, एनर्जी फ्यूल वगैरह, गैस वगैरह की बात करें, तेल वगैरह की बात करें, तकनीकी माहरीन बहुत कम थे क्योंकि इंजीनियर्स कम चीटिंग करके। तो बात छोड़ें इस बात को, फिर कभी बात करेंगे। सरमायाकारी की कमी है बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर, तो आपके पास इन्वेस्टमेंट नहीं होगी तो फिर काम कैसे चलेगा। रिस्क लेना पड़ता था, बिजनेस जाके रन होता है। गैर मुल्की माशी पाबंदियाँ बड़ी थी कि आप ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, ऐसे नहीं कर सकते, वैसे नहीं कर सकते, क्योंकि हम लोग कर्जे में बिंदे हुए और हमारे पास खाम खामे एक इंडिपेंडेंट स्टेट के अंदर हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को भी वो जो है फॉलो करें। आलू मंडी में इस तरह बाजारी थी, कभी रिसेशन आ जाना, कभी कुछ आ जाना, कभी कुछ आ जाना, डॉलर की कमी आ जानी, कभी बढ़ जाना, कभी कमी आ जानी, ये भी एक बड़ा इम्पैक्ट था। तो ये तमाम तर चीज़ें हमारे इस गोल का हिस्सा रही हैं। क्वेश्चन सेशन आपका आ गया बेटा, इसमें अगर आपको सवाल हो, कोई बात पूछना चाहें तो आप मुझसे कर सकते हैं। बींग अ टीचर इट्स माई मॉरल ड्यूटी कि मैं आपको हर तरह से फैसिलिटेट करूं, गाइड करूं, आपकी तमाम चीज़ों को समझूं, अंडरस्टैंड करूं। आप मुझसे कोई भी सवाल कभी भी कर सकते हैं, इंशाल्लाह आप एज ए टीचर मैं आपके तमाम सवाल जवाब देने का पाबंद हूँ। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, खुश रहें, आबाद रहें। अस्सलामु अलैकुम।